मर रही हूँ। ईशानी को बुलाओ। तुम लोग समझ नहीं रहे हो, हार्ट अटैक है ये। मुझे यहाँ दर्द हो रहा है। दादी हार्ट लेफ्ट में होता है। बेहोश होने वाली हूँ मैं। दादी। ईशानी। क्या दादी, हर तीसरे दिन हार्ट अटैक का बहाना बना के हॉस्पिटल में एडमिट हो जाती है, और ऊपर से ये नाटक, ये क्या है? तुझे पता है ना क्यों? तू अच्छी लगती है मुझे, और मैं घर पे अकेले बोर हो जाती हूँ। ब्रेकफास्ट कर लो। थैंक यू। सुन ना, जल्दी से मेरे लिए केक ऑर्डर कर दे। दादी, ये हॉस्पिटल है, होटल नहीं। आज विक का बर्थडे है, केक तो मैं काटूंगी ही काटूंगी। सुबह से फोन लगा रही हूँ, उठा ही नहीं रहा है। तू लगा ना, तू लकी है। वीडियो कॉल करना। वाओ, व्हाट अ ग्रैंडसन। यहाँ दादी ने उसका बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए पूरा हॉस्पिटल सर पे खड़ा कर दिया, और इनके पास बर्थडे विशेस लेने का भी टाइम नहीं है। पुअर दादी। Hey, what's up, DM? Hey, who are you? Where's my Daddy Mom? Okay. So what are you doing with her V-pad, huh? You know, right? You can't touch her personal stuff. Hospital admin से तुम्हारी complaint कर दूंगा. कंप्लेन करनी है ना तुम्हें? प्लीज करो, और यहाँ आके करो ताकि मेरा पीछा छूटे। Listen, you can't talk to me like that, huh? And what पीछा छूटे? Nurse हो ना? Aren't you getting paid for your service? मिल रहे हैं पैसे मुझे मेरी जॉब के, लेकिन दादी के पोते के बर्थडे पे उसके लिए केक लाना मेरी जॉब नहीं है। ना ही जब दादी इमोशनली अबैंडन फील कर रही हो तो उन्हें इमोशनल सपोर्ट करवाना मेरी जॉब है। दिस इज योर जॉब, जिससे पिछले 4 साल से तुम लोग भाग रहे हो। Hey, listen to me. I talk to her every week. और डॉक्टर्स एवरी डे उनका हेल्थ अपडेट भेजते हैं। हमने उन्हें अबैंडन नहीं किया हुआ है। Whatever makes you sleep at night. ओह, नाइट्स तो तुम्हारी पार्टीज के लिए होती है ना? तभी तो अपनी दादी का बर्थडे विश लेने का भी टाइम नहीं है तुम्हारे पास। You are being such. Jason's velvety tone did nothing to cool her down. As Midge twisted her head to kiss his lips. क्या दादी, कुछ भी पढ़वाती रहती है। पढ़ना। Captured his lips के बाद क्या है? She captured his lips to kiss him. Like there is no tomorrow. आपने पढ़ा हुआ है? Then why are you making me read all this फालतू की बकवास? ताकि तेरी लाइफ में भी थोड़ा सा रोमांस आ जाए। Your love life needs a serious dose of Romance and all. आपको पता है मेरी प्रायोरिटीज डिफरेंट है। ईशानी, तू थोड़ा चिल कर। थोड़ा सेल्फिश होने में कोई बुराई नहीं है। सेल्फिश? आपकी यूके की फैमिली की तरह, जो आपको कॉल भी नहीं करते। अरे ईशानी, लंदन और भोपाल में टाइम डिफरेंस कितना है? वहाँ की सुबह तो यहाँ की रात। वो मुझे डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हैं। 4 घंटे का डिफरेंस है दादी। तो तू क्या कहना चाहती है? मेरी बहू, मेरा बेटा, मेरा अवी, they don't love me? Of course, we all love you very much, Dadi Mom. अवी! अरे दादी आराम से, आराम से, आराम से। कैसे हो? How have you been? Sit. आराम। You have been taken care of, right? माता जी, मैं आपको ईशानी से ज्यादा सीनियर नर्स दे रहा हूँ ना। आप क्यों जिद कर रहे हैं? I cannot force her to, you know. That's fine. Give us a well-equipped and well-mannered nurse doctor, जिसे patient में interest हो।
उसकी फैमिली हिस्ट्री या पर्सनल लाइफ में नहीं। नहीं नहीं, ईशानी ही चाहिए। Why are you being so difficult, DM? Why this Miss Mood Killer? डॉक्टर, मैं नहीं कर पाऊंगी। दादी, आई एम सॉरी, आप कोई और नर्स देख लीजिए। बहुत मिल जाएंगी ऐसी जो इस तरह की बदतमीजी सहन कर ले। दादी, एटीट्यूड देखा है इस लड़की का, समझती क्या है अपने आप को? After all, she is just a freaking nurse. अवेक, what is wrong with you? ये कोई तरीका है बात करने का? जाओ माफी मांगो। No way. How dare you talk to me like that? समझता क्या है वो अपने आप को? Rude, obnoxious brat. कल तक तो उसको दादी का कंसर्न ही नहीं था, फोन ही नहीं उठा रहा था। आज बड़ा कंसर्न हो रहा है। पक्का कुछ चाहिए होगा उसको दादी से। Anyway, how does that concern me? पता है, मुझे दादी ना बहुत पसंद है, मैं उनके लिए कर लेती। I mean, ignoring that brat. But यार मेरी apprenticeship, I mean जॉब से क्लासेस से जॉब इतनी मुश्किल से तो मैनेज कर रही हूँ, कैसे होगा ये सब? ऊपर से कोलार से मालवीय नगर रोज 30 किलोमीटर दादी के घर जाऊंगी तो पढ़ाई कब करूंगी? Not possible यार। और तुझे पता है, Listen, ना तुम मुझे जानती हो ना मैं तुम्हें। मुझे जानना भी नहीं है। कुछ तो है जिस पे हम अग्री करते हैं। तो ज्यादा बिल्डअप नहीं दूंगा, लेट्स बी प्रैक्टिकल। You need money, we have it. What do you mean? Obviously, if you're juggling between work and college, तो फन के लिए तो नहीं कर रही होगी। So we have doubled your salary. Think about the offer. सुनो, तुम्हारा ऑफर अच्छा है बट तुम्हारा जजमेंट नहीं। यस, आई नीड मनी, बट जिस तरह से तुम मुझे खरीदने आए हो ना, आई मस्ट टेल यू, नोबडी इज हियर अप फॉर अ सेल। तो मैं कम पैसे में चला लूंगी पर कम इज्जत में नहीं। थैंक यू सो वेरी मच। मुझे प्लीज शाम तक का टाइम दीजिए। आविक भैया, आविक भैया, एक मिनट, कब क्या हुआ? देखो ना, दादी ने मुझे कितनी जोर से काट लिया। What? मैं यहाँ 1 मिनट नहीं रुकूंगी। मैं एक सेकंड, अब प्लीज 2 मिनट रुकिए, मैं सब ठीक कर दूंगा। मैं जा रही हूँ। अरे आप कहाँ जा रही हैं? आप एक मिनट मेरी बात तो सुनिए। अरे सुनिए तो सही। और ऊपर से ये नाटक, ये क्या है? वो यू, तुम यहाँ कैसे? दादी, ये तो आपका घर है ना, तो मुझे तुम्हें बताने की जरूरत क्यों कि मैं यहाँ कैसे? And the mood killer is back. इतना सेंटी मैसेज करने की क्या जरूरत थी? गुंजन काम कर रही थी ना आपका? खाक काम कर रही थी। उसे राइट पैड पे स्टोरी पढ़ने को कहा तो कहती है आपकी उम्र भजन सुनने की है। काट दिया मैंने उसे। ये झूला मेरे ससुर जी ने बनवाया था। तुझे पता है, जब तू बचपन में यहाँ आता था तू इस झूले से 1 मिनट भी नहीं उतरता था। डीएम, ये लो, मैंने कैमरा खोल के दिया, मेरी पिक्चर क्लिक करो। कैंडिड लगनी चाहिए, सेंटर वाला सर्कल प्रेस करना, ओके? बीच वाला? बीच वाला। अरे दुबे जी, आइए आइए, वेलकम। मोस्टली वेलकम। ये मुच्छड़ कौन है? डीएम, ये आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट से। इस घर को बने 150 साल से ऊपर हो गए हैं, तो ये इंस्पेक्शन करके बताएंगे कि ये जगह अभी भी सुटेबल है रहने के लिए या नहीं। अरे ये क्या बताएंगे? अगले 100 साल तक भी इस घर को कुछ नहीं होने वाला है। इसमें तो अभी तेरे बच्चे और तेरे बच्चों के बच्चों का खेलना बाकी है। क्या डीएम? सर, दिस वे। इसे क्या हो गया है?
ये ऐसा शर्मा क्यों रहा है? ये तो नेचुरल सी बात है, बच्चे तो होंगे ही, तेरे भी होंगे जब लड़का लड़की बस साथ दादी में। आगे की बायोलॉजी मत समझाओ, पता है। यही तो प्रॉब्लम है तेरी, जिसे तू बायोलॉजी समझ रही है वो केमिस्ट्री है। क्या लाई है ये? बच्चा, मेरा मतलब तुलसी का बच्चा, मतलब तुलसी का प्लांट है दादी। घर में तुलसी नहीं थी ना, आप बोल रहे थे, तो सोचा मैंने पौधा ले जाऊं और लगा दूं। क्या सिटी है यार, नो वन टू हैंग आउट। ये दादी का डाइट चार्ट है, कुछ चीजें जो बाहर से लेके आनी है। और मैंने दूध वाले को बोल दिया कल से 6 बजे दूध दे देगा। प्रेस वाले, न्यूज़पेपर वाले, सबको बोल दिया। यू, हेलो, मैं तुमसे बात कर रही हूँ। ये सारे काम तुम्हें करने चाहिए और तुम यहाँ फोन पे किंडर पे लगे हो। तुम्हारे लिए ना नाम मैंने एकदम सही रखा है, मूड किलर। तुम किंडर पे हो? हाँ, so what's the big deal in that? I'm here for a month. I need my social life. What's your problem? You are impossible. Such desperation. Desperation. Hello miss, not at all. You are crazy. इसे desperation नहीं कहते हैं, इसे social life explore करना कहते हैं। Anyway, what would you know about social life? हाँ, नहीं है मेरी सोशल लाइफ। I have responsibilities. Anyway, what would you know about that? गुड नाइट दादी अम्मा, अब तू जा यहाँ से। गुड नाइट। Hey, listen. ये मुझे देख के ऐसा फेस क्यों बनाया? ऐसा कैसा? ये ऐसा। Nothing. Nothing, my. Listen, मुझे पता तुम मुझे जज कर रही हो, मैं बाहर जा रहा हूँ इसलिए। मैं तुम्हें क्यों जज करूं? तुम तो दिखते ही वो किंडर टाइप्स हो। Looking for hookup types. और तुम looking for true love types, है ना? Thank God. भोपाल में सारी लड़कियां तुम्हारी जैसी नहीं है। I found a match. Congrats. मेरी डेट है जहानुमा इंटरनेशनल में। Are you jealous? Very jealous. ऐसे sorry to pin holes into your plan. मीरा दीदी के आने के बाद ही जाना। One sec. मीरा दीदी कौन है? दादी की मिडनाइट मेड। अब तुम्हारे भरोसे तो दादी को छोड़ के जा नहीं सकते। क्यों लड़ रहे हो जोर जोर से तुम दोनों? अरे कुछ नहीं दादी, आप सो जाओ। अच्छा डूड, ये जहानुमा इंटरनेशनल है कहाँ पे? डूड, जहन्नुम में। मूड किला। मैंने सुना तुम लंदन से हो, मुझे पता। अबे झंडू, इतनी डेयरिंग मोनू की गर्लफ्रेंड को डेट कर रहा है? Bro, who are you? ले इसको मोनू, ले। Are you guys insane? What are you doing, man? मोनू, तुम जाओ यहाँ से, हमारा ब्रेकअप हो चुका है। ब्रेकअप तो अब इसका होगा। पकड़ इसको, पकड़, लेके चल। What are you all guys doing, man? Are you insane? What's going on? मुझे मारना चाहिए। चल तुझे तो मैं बताती हूँ। One second, what's going on? Are you guys insane? मेरा बॉयफ्रेंड होके इसको डेट पे लेके जा रहा है। प्रॉमिसेस मेरे साथ करता है और इसको घुमाता है। 4 थप्पड़ पड़ेंगे ना, सब याद आ जाएगा। चल। एक सेकंड, what? सुरमा भोपाली हैं, बहुत मारेंगे। चल पड़, चल।
Thanks a lot. It's okay. No, seriously, thanks a lot. You saved me, यार. घर कैसे जाओगे? अब ऑटो कर लूँगा. इतनी रात को ऑटो नहीं मिलेगा. कम I'll drop you. इतनी रात को मिल जाएगा. Don't do drama. Just sit. Come. कहती है हर एक दिल में छुपा कहीं प्यार है, बस पहचाने जो कोई. बॉस, बहुत अच्छा स्कूटर चला लेती हो तुम यार. Thanks. मैंने अपनी फर्स्ट सैलरी से ली थी. It just helped me lead life on my own terms. By the way, पापा ने मुझे स्कूटी चलाना सिखाया था मतलब? He's no more. Passed away 4 years back. Oh, I'm sorry. It's okay. तुम्हारे घर में और कौन-कौन है? मम्मा और 2 बहनें. और अभी मेरी जिंदगी का सिर्फ एक ही मकसद, to give them the life they deserve. और उसके लिए मुझे कुछ भी sacrifice करना पड़े, I would happily do it. By the way, thank you so much for being my lady in shining armor. वरना तो आज वो लोग मुझे कच्चा चबा जाते हैं. और जाओ वो वालियों के साथ किंडर डेट पे. तेरे करीब आ रहा हूँ, खुद से मैं दूर जा रहा हूँ, ये बेवजह तो नहीं है तू जो मिला. So, when are holidays ending? वापस कब जा रहे हो लंदन? As soon as I achieve what I've come here for. And what is that? उस दिन जो घर पे लोग आए थे ना, आर्कियोलॉजी वाले, they are actually brokers. Brokers? Yep. You wanna sell the house? तुम जानती हो ना दादी के लिए घर कितना important है. She's emotionally attached to this house. Are you serious? ये इमोशंस ही तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है. मैं जब भी दादी से लंदन आने की बात करता हूँ, दादी यही कह के टाल देती है कि मुझे इस घर की रखवाली करनी है. इस घर को बेचना मेरे लिए बहुत जरूरी है. ना रहेगा ये घर, ना रहेंगे दादी की एक्सक्यूजेस. दादी को कन्विंस करना बहुत मुश्किल होगा. All the best. I know, but this time I'm not gonna give up. चलो मैं चलती हूँ. I shall take a leave. So listen, do text me once you reach. Good night. So, see you soon. एप्पल जूस है. तुम्हें क्या लगा किंडर डेट्स वाले दिन में शुरू हो जाते हैं? और क्या करते तुम किंडर डेट्स के अलावा लंदन में? I'm venturing into a startup. Great. What's that? You'll be the first person to know, I promise. मतलब आइडिया नहीं तुम्हारे पास? That's the thrill. मुझे पता है मुझे कुछ अलग करना है. मुझे भीड़ का हिस्सा नहीं बनना. So, I'm still exploring. तुम बताओ, तुम्हारे और क्या इंटरेस्ट है? Other than your job. कुछ भी नहीं. Not everyone has luxury to explore life like you. तुम्हें पता है ना तुम बहुत बोरिंग हो. पता है. टाइम नहीं है मेरे पास एंजॉय करने के लिए. Listen, enjoy करने के लिए टाइम की नहीं, वाइब की जरूरत होती है. कोई बात नहीं, अब मैं आ गया हूँ, सब ठीक कर दूंगा. Oh please, रहने दो. देखते हैं, till the time I'm around. या तो तुम इंटरेस्टिंग हो जाओगी, नहीं तो मैं बोरिंग हो जाऊंगा. तुम अपने काम पे फोकस करो, मैं अपना देख लूंगी. See, we are friends now. So, I'm here to look out for you. Friends? One second. Friends.
से लग रहा है बदले बदले से हम हैं अब बैठे बैठे दिन में सपने देखते नींद कम है अभी कुछ दिनों से सुना है दिल का रौब ही कुछ नया है कोई राज कम वक्त है छुपाए खुदा ही जाने की क्या है अभी कुछ दिनों से मैं सोचता हूँ कि दिल की थोड़ी सी सुन लूं यहाँ रहने आएगी दिल सजा लूं मैं ख्वाब थोड़े से बुन लूं है दिल पे शक मेरा इससे प्यार हो गया कोई प्यार की तरकीब हो नुस्खे कोई जो सिखाए तो हम भी सीख ले ये प्यार है रहता कहाँ कोई हमसे कहे उससे जाके पूछ ले मैं संभालू पाऊं फिसल न जाऊं नई नई दोस्ती है जरा देखभाल संभल के चलना कह रही जिंदगी है दिल पे शक मेरा इससे प्यार हो गया ला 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 मैंने तुम्हें फेसबुक पे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी थी एक्सेप्ट नहीं की तुमने अभी तक हम फ्रेंड्स हैं बन तो सकता है ना आई डाउट तुम्हें फ्रेंडशिप जैसे डीप इमोशन को समझने की डेप्थ है डेप्थ सीरियसली बस तुम्हें फ्रेंडशिप की नहीं इसकी जरूरत है मिश्रा प्रॉपर्टी कंसल्टेंट मिश्रा अंकल मेरे डैड के फ्रेंड है गारंटी लेते हैं कि एक हफ्ते में भोपाल में कोई भी घर बिकवा सकते हैं एक हफ्ते में Isn't it what you want? पता नहीं अचानक घर अच्छा लगने लगा I mean, पता नहीं इतनी पुरानी प्रॉपर्टी है कांट हरी दिस वे थोड़ा टाइम लेते हैं आराम से करते हैं तुम्हें लगता तुम्हें दादी को बता देना चाहिए लेट मी फाइंड अ बायर फर्स्ट दादी को ऐसी पैनिक करके कोई फायदा नहीं है ईशानी सुनो मेरे साथ डेट पे चलोगी हाँ बैठ के आराम से बात कर सकते हैं अभी हम फ्रेंड्स भी नहीं बने डेट की बातें हो रही है ज्यादा एम्बिशियस नहीं हो रहे मूड खिला हाँ सुना दादी आज मैं आपको कहानी सुनाऊंगा इस मोनोसिलेबिक टोन से आप बोर नहीं हो गई हैं कहाँ जा रही हो तुम हॉट वाटर बैग लाने दादी के लिए नहीं चाहिए मैं वैसे ही हॉट हूँ बैठ जा हाँ तो लेट्स स्टार्ट कहाँ था मैं So even after 2 days, Melissa didn't accept his friend request. The more she's indifferent by his charm, the more Derek is intrigued by her. He wants to take her out on a date, but she's not giving in. डिनर डिनर कह के ले जाना डेट कह के थोड़ी ना जाएगी क्यों ईशानी जी होना था प्यार होना था प्यार हुआ मेरे यार होना था प्यार हुआ मेरे यार आए नजर चेहरे हजार होना था प्यार
such an expensive place. यहाँ आने की क्या जरूरत थी? ईशानी relax. This is my date. I got this. डेट नहीं है ये. Okay, dinner. तेरे दिल के शहर में घर मेरा हो गया. Listen, आज मूड किल मत करना. वो मेरा हो गया, हो गया. डूबे तो यूं जैसे हो था प्यार. तुमने मिश्रा अंकल को कॉल किया? उन्होंने एक आइडिया दिया. आइडिया नहीं, बायर देना था उन्होंने. बस ये समझ लो, मैं जिसे ढूंढ रहा था उन्होंने मुझे उससे मिलवा दिया. तुम तो स्टार्टअप के लिए आइडिया नहीं ढूंढ रहे थे. दादी, दादी. कहाँ है तू? बड़ी सुंदर लग रही है. दादी मैं डिनर पे आई थी फ्रेंड के साथ. फ्रेंड या बॉयफ्रेंड? डिनर या डेट? बात करा तो अपने फ्रेंड से. नहीं नहीं दादी, अभी बात नहीं करवा सकती. अब मेरा मतलब यहाँ पे नेटवर्क नहीं है ना. मैं बाद में कॉल करती हूँ, ठीक है? चलो, आखिर फ्रेंड तो माना. DM. What's up, DM? कहाँ है तू? I'm on a date with my girlfriend. DM, आप मुझे डिस्टर्ब कर रहे हो. I'll call you back. Bye. तेरे करीब आ रहा हूँ, खुद से मैं दूर जा रहा हूँ. ये बेवजह तो नहीं है तू जो मिला. धीरे धीरे से तेरा हुआ, हौले हौले से तेरा हुआ. धीरे धीरे से तेरा हुआ, हौले हौले से तेरा हुआ. समझो जरा, समझो इशारा, तेरा हूँ मैं सारा का सारा. जैसे मुझे तुमसे हुआ है, ये प्यार ना होगा दोबारा. समझो जरा, समझो इशारा, ये प्यार ना होगा दोबारा. दिल में तेरी जो जगह है, उसकी कोई तो वजह है. ये बेवजह तो नहीं है तू जो मिला. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shani. Happy birthday to you. रफ्ता रफ्ता तेरा हुआ, तेरे बिन मैं हूँ बेनिशा. थैंक यू अविक फॉर मेकिंग मी फील सो स्पेशल. शानी, अगर आज मेरी लाइफ में दादी के बाद कोई क्लोज है ना, तो वो तुम हो. शट अप अविक, तुम तो बहुत जल्द वापस चले जाओगे ना. तो तुम चलो मेरे साथ. आप इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज है नर्सेस के लिए, इतने सारे शॉर्ट कोर्सेज हैं. तुम जो चाहो कर सकती हो. कम विद मी. नहीं अविक, व्हाट अबाउट माय फैमिली? मेरी फैमिली तो यही है ना. शानी, तुम वहां से उन्हें सपोर्ट कर सकती हो. इट्स नॉट पॉसिबल अविक. ममा को अस्थमा है एंड शी नीड्स समवन टू बी विद हर ऑल द टाइम. एंड माय सिस्टर राइमा, उसको गाइड करने के लिए भी तो कुछ चाहिए ना. साइंस ले लिया उसने और कैलकुलस का एक भी सम सॉल्व नहीं होता उससे.
एंड सबसे छोटी अवनी, शी सुपर अटैच्ड टू मी। नॉट पॉसिबल। ठीक है फिर लॉन्ग डिस्टेंस करेंगे। नो विक, इट्स नेवर गोना वर्क आउट। मेरी हालत दादी की तरह हो जाएगी। ईशानी, मैंने तुम्हें पहले भी कहा है that DM never wanted to come with us. पता नहीं उन्हें ऐसा क्यों लगता है कि एक दिन इस घर में सब वापस आ जाएंगे। ये घर टूट चुका है कई साल पहले। What do you mean? मॉम डैड का डिवोर्स हो चुका है ईशानी। DM को ये बात पता नहीं है। I've suffered a lot since childhood. Stuck in an unhappy family setup. इसलिए I've always felt कि ये perfect life, perfect partner, perfect family, they never exist. And then I met you. तुमसे मिलने के बाद मुझे ऐसा लगा कि लव का परफेक्ट होना जरूरी नहीं है, बस लव होना जरूरी है। ट्रस्ट मी ईशानी, तुम जिसकी भी लाइफ में होगी ना, उसकी लाइफ में कभी प्यार की कमी नहीं होगी। मुझे वही अनकंडीशनल लव चाहिए जो तुम अपनी फैमिली से करती हो। तुम्हें मुझसे फैमिली वाला लव चाहिए? थोड़ा सा डिफरेंट। ये इश्क है सूफी के सुल्फे की, लौट के कहती है आतिश ये बुझ के भी जलती ही रहती है। ये इश्क है, ये इश्क है, ये इश्क है, ये इश्क है। साहिल पे सर रख के दरिया है सोया है, सदियों से बहता है आँखों ने बोया है। ये इश्क है, ये इश्क है, ये इश्क है, ये इश्क है, ये इश्क है। टिकट्स का क्या हुआ? Bro, as you have said, I have booked the tickets for next Sunday. Meetings भी arrange करवा दी है. The investors gonna love the idea. और जो थोड़ा बचा है वो तो तू करवा ही देगा. You can actually make anyone fall for you with your charm, right? Right. और सिंड्रेला के क्या हाल है? It's already head over heels for you, like you said. ईशानी, तुम कब आई? तुम्हारे लिए ये सब मजाक था ना, जो भी हमारे बीच हुआ? ईशानी, मैं तुम्हें बताने ही वाला था। You already made your plans without including me. One second. ईशानी, listen to me. तुम गलत समझ रही हो। वो टिकट तो बस मैंने पास आए, दूरियां फिर भी कम ना हुई। One second, listen to me. ईशानी, listen to me. आसमां को ज़मीन ये जरूरी नहीं, जा मिले, जा मिले। इश्क सच्चा वही जिसको मिलती नहीं मंजिलें, मंजिलें। रंग थे, नूर था, जब करीब तू था, एक जन्नत सा था ये जहां। वक्त की रेत पे कुछ मेरे नाम सा लिख के छोड़ गया, तू कहाँ
तो सब काम हो जाएगा ना मिश्रा जी? हाँ हाँ, सब कुछ हो जाएगा। देखना ईशानी, ये घर बेच रहा है। ठीक ही तो है दादी, आप तो वैसे भी लंदन जा रही हो, तो फिर इस घर की देखरेख कौन करेगा? मैं सिर्फ कुछ दिनों के लिए ही जा रही हूँ। मैं वापस आऊंगी और यहीं रहूंगी, और ये भी आके मेरे साथ रहेगा, और तू भी। डीएम, हम वापस नहीं आ रहे। हमारी अधूरी कहानी, ले चल मुझे। हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी। ईशानी, वो कॉल पर बस। वो तो बस एक वेकअप कॉल था विक, और तुम्हें एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। And yes, you're right. I'm Cinderella, and the clock has struck 12. Why would you say that, ईशानी? Why won't I, Avik? तुमने संडे की टिकट्स करवा ली हैं और मुझे पता ही नहीं है। You already have your plans chalked out. मैं तुम्हें बताने वाला था। कब अविक? मैं जब भोपाल आया, I had no plans. तुमसे मिलने के बाद my outlook for life and love has changed. You made me a better person. तुम्हारे लिए मेरी feelings 100% true हैं. I swear on DM. मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। तो फिर यहाँ रुक जाओ ना अविक। नहीं रुक सकता। वहां सब कुछ है, सब प्लान्ड है, सारे इन्वेस्टर्स रेडी हैं, मेरा ड्रीम है, और मैं अपने सारे ड्रीम्स तुम्हारे साथ पूरे करना चाहता हूँ। तुम्हारे ड्रीम्स और मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, और तुम्हारा क्या भरोसा? मैं तुम्हारे साथ वहां चली भी गई और तुम वहां मुझसे बोर हो गए तो? That can never happen. Why? Because I love you, God damn it. I love you too. Truly, madly, deeply. But काश तू मेरे हक में होता, बनके यकीन शक में होता। काश तू मेरे हक में होता, बनके यकीन शक में होता। पर ऐसा हुआ नहीं, तू है मीलों दूर कहीं, तेरे संग पल दो पल को हंसना जो चाह तो। रुला के गया इश्क तेरा, रुला के गया इश्क तेरा, के माने नहीं दिल मेरा, कैसे चुप मैं कराऊं वे। रुला के गया इश्क तेरा, रुला के गया इश्क तेरा, के माने नहीं दिल मेरा, कैसे चुप मैं कराऊं वे। यार बिछड़ा मिला दे कोई, आँखां रोंदिया ज़र ज़र हंसा दे कोई। रुला के गया इश्क तेरा, रुला के गया इश्क तेरा, के माने नहीं दिल मेरा, कैसे चुप मैं कराऊं वे। रुला के The heart full of memories. Ivanka leaned back on the armchair, staring at nothing.
but the memories she shared with Derek. His warm, tight embrace, his breath on her neck, his gaze piercing through her soul. The first kiss, the first touch, oh, so special. Ivanka shuts her eyes tight, trying to control her tears. And as she opened them, she finds Derek right in front of her. जब तक तुझे प्यार से बेइंतहा तुझे पढ़ ना लूं, हाँ मेरे पास तुम रहो, जाने की बात ना करो, मेरे साथ तुम रहो, जाने की बात ना करो। So people across the globe juggle between family and career, emotions and opportunities. Aid with Love ऐप ऐसे लोगों के लिए है जो चाहकर भी अपने पेरेंट्स के साथ नहीं रह सकते। For example, मेरी ग्रैंडमदर भोपाल में अकेले रहती है, and due to old age and loneliness, she would get herself admitted to the hospital every other day. I guess she was constantly looking out for emotional support and companionship. तो ऐसे में अगर हमें उनके लिए companion मिल जाता, तो वो बहुत आसानी से अपने घर में रह सकती थी। So through this app, children can find companions for their old parents, जो उन्हें सिर्फ मेडिकली नहीं, इमोशनली भी सपोर्ट करेंगे। Brilliant idea, Vic. But इसे execute कैसे करोगे? So we'll start with converting my ancestral house into an old age home. हमारे पास initially एक NGO होगा जो हमें introduce कराएगा to old people so that we can help them, and then through this app we can help find companions for old parents. Yeah. One last question. When can we meet your partner? She's my partner. So yeah, thank you. तो तुम अब कहीं नहीं जा रहे? अब कभी तुम यहाँ रहोगी और कभी मैं वहाँ रहूंगा। इतना तो मैनेज कर लोगी ना पार्टनर? चैन मेरा लिया अब ये मेरे लिए थोड़ा सा ज्यादा ए सर्टिफिकेट कंटेंट हो रहा है। मैं चली अंदर। प्यार तूने क्या किया, चैन मेरा लिया, बेपनाह इश्क से वास्ता हो गया, तेरा ही चेहरा अब तो दिखे है, नाम तेरा ही लब पे मेरे।